अच्छा एल्विश, आप ना मुझे बहुत बहुत पसंद है यार, क्या मुझसे शादी करोगे? जी। आप आधा घंटा 1 घंटा हुआ है आपको यहाँ पे, मेरे से आपको एकदम से क्या ख्याल आ गया शादी का? नहीं, मुझे आपके गुड लुक्स बहुत अच्छे लगे। यू आर वेरी गुड लुकिंग, आपकी इतनी अच्छी अच्छी आंखें हैं। हैं? हाँ, बड़ी बड़ी आंखें हैं एंड आपका फिजिक भी काफी अच्छा है। भाई अदिति जी ने बोल के मेरे को ना एकदम पानी पानी कर दिया, मतलब उसमें। यार हाँ बोल दो यार, कैसा लगेगा अदिति एल्विश यादव? बहुत अच्छा लगेगा। अच्छा लगेगा ना?